तो ही बस अब गाइस, तो आज हम सिखाएंगे आपको कि कैसे दूसरे स्वर में आप फाइटर जेट चुरा सकते हो। पहले तो आपको पुलिस स्टेशन आना पड़ेगा, वहाँ से आपको हेलीकॉप्टर लेना पड़ेगा। तो जैसे कि हम पुलिस स्टेशन में अभी उड़ाएंगे इसको, फिर आप फाइटर जेट के पास लेके ही जाएंगे। तो यहाँ पर ऐसे कुछ जाओगे कि जाते रहना सीधा सीधा। तो ये देख सकते हो, एक तो दिख रहा होगा उसको, उससे ना हमको लेना पड़ेगा, वहाँ पर लैंड करना पड़ेगा। तो गाइस यहाँ पर हम लोग आ चुके हैं। तो आप लोगों को इसमें से कोई एक ही लेना पड़ेगा, क्योंकि बीच बीच इसमें से कोई भी ले सकते हो। बीच बीच में ना ख़राब भी हो जाते हैं, कई सारा ग्लिच मारते हैं। तो यहाँ पर इस साइड वाला लेना है, क्योंकि इस साइड वाला सबसे बेस्ट होता है, लेकिन कई सा ना ग्लिच हो जाते हैं। तो आप लोग देख के ही लेना। तो अभी हम लोग चलते हैं इस वाले के पास। तो यहाँ पर देखिए, ये ग्लिच है भाई, ये पूरा ग्लिच था। तो यहाँ पर अभी दूसरे वाले पास जाते हूँ, ग्लिच नहीं है उसमें, वो बिल्कुल सही है। तो अभी इसके बाद हम लोग मिलिट्री बेस के ऊपर जाएंगे, फिर इसको उड़ाएंगे मिलिट्री बेस के ऊपर से। तो गाइस, यहाँ पर नहीं उड़ा, बाय।